हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर कनिका सिंह। नमस्कार। अगर आपको कफ रह रही है, लगातार खांसी होती जा रही है और आपको अगर ड्राई कफ है यानी कि सूखी खांसी है, कोई बलगम नहीं निकलती है, बिल्कुल ड्राई कफ है, गला सूखता है, खांसी उठती जाती है और बंद नहीं होती है काफ़ी देर तक। अगर ऐसी दिक्कत है तो आपको बहुत ही अच्छी एक होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका उपयोग करना चाहिए, जिससे आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। वो है हिपरसल्फ। आपको हिपरसल्फ मेडिसिन की 30 पोटेंसी को 2-2 बूंद करके दिन में 3 बार लेना है। इसका कंटिन्यू यूज़ कीजिए दोस्तों, हफ्ते के अंदर ही आपको बहुत आराम मिल जाएगा। पुरानी से पुरानी सूखी खांसी पे ये बहुत ज़बरदस्त जो है अपने इफ़ेक्ट्स दिखाती है मेडिसिन। ज़रूर यूज़ कीजिए।